अगर कोई थैलेसीमिया का पेशेंट अकेले या किसी एस्कॉर्ट के साथ ट्रेवल करता है ट्रीटमेंट के लिए या पीरियोडिक चेकअप के लिए, या कोई हार्ट का पेशेंट ट्रेवल करता है अकेले या किसी एस्कॉर्ट के साथ हार्ट सर्जरी के लिए, या कोई किडनी का पेशेंट ट्रेवल करता है अकेले या किसी एस्कॉर्ट के साथ किडनी ट्रांसप्लांट ऑपरेशन के लिए या डायलिसिस के लिए, तो उसको रेलवे इस प्रकार से कंसेशन देती है। 75% कंसेशन सेकेंड क्लास, स्लीपर क्लास, फर्स्ट क्लास, थर्ड एसी और एसी चेयर कार में मिलता है। 50% कंसेशन फर्स्ट एसी और सेकेंड एसी में मिलता है। और एक एस्कॉर्ट जो एलिजिबल होता है उसको भी सेम एलिमेंट ऑफ कंसेशन मिलता है रेलवे की तरफ से।